वेलकम दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आशा करते हैं बहुत अच्छे हो, भगवान सबको खुश रखे। देख सकते हैं हमारे पास 4440 डेक आई हुई है रिपेयरिंग होने के लिए। चलिए इसकी रिपेयरिंग हम बताएंगे आपको किस तरीके से करना है। कैमरे को मैंने स्टैंड पर रख लिया है। चलो अब इसकी रिपेयरिंग बताएंगे। रिपेयरिंग करने से पहले आप वीडियो को पूरा देख लेना, तभी अच्छे तरीके से समझ में आएगा। देख सकते हो इस तरीके की डेक है। इसमें एक चैनल में आवाज़ आती है, एक चैनल में आवाज़ नहीं आती है। तो हम इसको बताएंगे आपको किस तरीके से रिपेयरिंग करना है और इसमें कहाँ से फॉल्ट आता है। चलो उससे पहले हम इसको जल्दी से खोल लेते हैं। वीडियो को मैंने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड किया ताकि आपका समय भी वेस्ट ना हो, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही वीडियो आपके लिए रोज़ बनाते रहते हैं। देख सकते हो ये है इसकी प्लेट। इस प्लेट में आपको डबल आरसी मिल जाएगी। ये डबल चैनल की रहती है, 4440 के नाम से जानी जाती है। चलो इसके लिए हम पहले इसके डोरी ओरी को देख लेते हैं, कहीं पर डोरी ओरी तो नहीं टूटी है। लेकिन इसमें मैंने बहुत देख लिया है, इसमें डोरी ओरी नहीं टूटी हैं। चलो पहले हम इसको बजा के देखते हैं कौन आरसी सही है कौन ख़राब है। मैंने इसमें 220 वोल्टेज दे दी है। चलो हम इसको चेक करके देखते हैं। चलो इसकी रीड लगा के और मोबाइल में कनेक्ट करके देखेंगे कि अभी कौन में आवाज़ आती है। देख सकते हो इस आरसी में तो आवाज़ आती है, लेकिन दूसरी वाली आरसी में बिल्कुल भी नहीं आवाज़ आती है। चलो हम इसको चेक करेंगे कि कैसे आपको रिपेयरिंग करना है और कहाँ से फॉल्ट आता है। देख सकते हो किया तो इसमें आवाज़ आ रही है, लेकिन दूसरे वाले आरसी के पोर्ट में लगाएं तो उसमें आवाज़ नहीं आती है। मैं ज़्यादा देर इसलिए नहीं बजाएंगे ताकि कॉपीराइट आ जाएगा, इसलिए ज़्यादा देर नहीं बजाएंगे। देख सकते हो इसमें आवाज़ तो बिल्कुल क्लियर आ रही है, लेकिन दूसरे पोर्ट में आवाज़ नहीं आती है। तो उसको रिपेयरिंग करेंगे। देख सकते हो बेस्ट ड्राइवर सभी काम करते हैं, लेकिन एक आरसी में आवाज़ नहीं आती है। तो उसको बताएंगे आपको किस तरीके से रिपेयरिंग करना है। चलो हम इसको दूसरे वाले पोर्ट में लगा के भी देखेंगे कि बिल्कुल बचता है कि नहीं। देख सकते हो इसमें कोई भी आवाज़ नहीं आती है। देख सकते हो मैंने ठोक के भी देख लिया, लेकिन इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है। तो आपको किस तरीके से रिपेयरिंग करना है। चलो मैंने मोबाइल को गाना भी प्ले करके देखे हैं, नहीं तो इसमें आवाज़ तो आनी चाहिए। देख सकते हो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है। इसका सीधी सी बात है, इसकी आरसी ख़राब हो गई है। तो इसको रिपेयरिंग करना है, किस तरीके से रिपेयरिंग करना है और कौन सी नंबर की आरसी इसमें डलेगी, पूरी जानकारी बताएंगे। चलो हम इसको जल्दी से खोल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि इसमें कौन सी नंबर की आरसी लगेगी। उससे पहले हम इसमें कोई डॉट की मदद से इसमें निशानी लगा देते हैं, ताकि आपको पता भी चले कि यही आरसी ख़राब है। चलो मैंने इस पर लगा दिया है और अब इसको मदरबोर्ड को खोलते हैं। चलो मैंने इसकी 220 वोल्टेज निकाल दी है ताकि इसमें करंट ना लगे। चलो मैंने इसको निकाल दिया है। अब इसके पेच को खोल लेते हैं। इसमें 99% आरसी ही ख़राब होने के रीज़न होते हैं। आवाज़ में जैसे क्वालिटी ना आए तो इसकी आप आरसी चेंज कर दें तो इसमें आवाज़ अच्छी तरीके से आने लगेगी। और साउंड में भौक भौक भी बोलता हो तो उसकी मदद से भी आरसी आप चेंज कर दें, तब भी इसका सलूशन हो जाएगा। चलो मैंने इसको मदरबोर्ड को खोल लिया है। अब इसकी आरसी को डिफाइंड करेंगे कि कौन सी आरसी ख़राब है। उसके लिए आपको मल्टीमीटर की आवश्यकता पड़ेगी, ताकि आप चेक कर सको। मल्टीमीटर को रखना है आपको कंटिन्यूटी पर, और फिर उसके दोनों पोर्ट पर लगाना है, और जिसमें बीप बजेगी तो समझ लेना वही आरसी है। देख सकते हो ये वाली आरसी है।
तो हम इसी को रिपेयरिंग करेंगे और इसी को खोल के दूसरी आरसी को डाल के आपको बताएंगे किस तरीके से डालनी है। चलो हमने इसको जल्दी से पेंच खोल लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं ताकि आपका समय भी वेस्ट ना हो और आप सीख भी सकें। चलो मैंने इसको एक पेंच को खोल लिया। चलो मैं जल्दी से इसके पेंच खोल लेते हैं। वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड इसलिए किया ताकि जल्दी से खुल जाए। देख सकते हैं मैंने इसको खोल लिया है। अब इसको रिपेयरिंग करेंगे कि कौन सी आरसी है इसमें ख़राब है। देख सकते हो इसमें हीट कंपाउंड भी लगाया है ताकि ये आरसी जल्दी ख़राब ना हो। देख सकते हो यही वाली आरसी को दूसरा चेंज करना है। चलो इसके लिए आपको या तो डीसोल्डिंग बार की ज़रूरत पड़ेगी या पंप की ज़रूरत पड़ेगी ताकि उसकी डीसोल्डिंग जल्दी से कर सकें। देख सकते हो हम नई वाली आरसी को लगाएंगे। या तो आप कॉपर की डोरी ले सकते हो, कॉपर की डोरी से भी आसानी से निकल जाएगी इसकी आरसी। हम जल्दी से इसकी आरसी को निकाल लेते हैं और जहाँ से आप डोरी निकालो वहीं पर लगानी है। इसमें 4 नंबर पर एक डोरी लगी थी। जब आप नई आरसी को लगाएं तो उसी 4 नंबर वाली प्रिंट पर आपको लगाना है। चलो मैं इसको जल्दी से डिस्कनेक्ट कर लेते फिर आपको दिखाते हैं। देख सकते हो एक मेरे पास टीवी की रीड की कॉल रखी, उसी से मैं निकाल रहा हूँ। आप भी निकाल सकते हो और आप उसमें पेस्ट ज़रूर लगा लें ताकि डीसोल्डिंग जल्दी से हो जाए। देख सकते हैं मैं जल्दी से निकाल लेते हैं, फिर आपको इसमें नई आरसी लगा के दिखाएंगे। देख सकते हैं कितनी आसानी से इसकी डीसोल्डिंग हो गई है। अब इसको हम एक एक पेन को साफ़ कर लेते हैं। मैंने इसकी पेन को सभी साफ़ कर ली हैं। अब आप एक सोल्डिंग आयरन से अपनी साइड की तरफ उसके पिने को मोड़ें ताकि उसकी जितनी भी डीसोल्डिंग लगी हो तो डीसोल्डिंग हो जाए। देख सकते हो मैं एक एक पेन को अपनी साइड को कर रहा हूँ तो इसकी सभी पेनें ढीली हो जाती हैं। चलो इसको हम निकाल लेते हैं आरसी को। देख सकते हो कितनी आसानी से आरसी निकल गई है। चलो इसके बदले हम दूसरी आरसी को लगाएंगे और ऐसे ही इसको मोल लेते हैं। जैसे ये वाली आरसी है ऐसे ही हम को दूसरी को मोल लेते हैं। चलो ये वाली आरसी को मैंने एक साइड रख लिया है। अब इसमें हम एक नई वाली आरसी को लगाएंगे और हम इसी तरीके से इसको भी मोड़ के फिर आपको दिखाते हैं। चलो मैंने इसकी हीट कंपाउंड लगा ली है ताकि मेरे पास अभी है नहीं इसलिए मैंने लगा ली है। हम इसमें जल्दी से पेस्ट लगा के और सोल्डिंग अभी कर लेते हैं ताकि मदरबोर्ड पर सोल्डिंग ना करने पड़े। चलो इसके लिए हमने सोल्डिंग इसमें लगाएंगे। देख सकते हैं मैं सोल्डिंग अभी कर रहा हूँ ताकि मुझको मदरबोर्ड पर सोल्डिंग ना करने पड़े। चलो हम इसको जल्दी से कर लेते हैं। आप नई आरसी लगाए तो उसमें हीट कंपाउंड ज़रूर लगा लें ताकि काफ़ी दिनों तक चले। चलो हमने इसको अच्छी तरीके से सोल्डिंग कर ली है। अब इसको आप जैसे आप निकालो वैसे ही आपको लगा देना है। देख सकते हो कितनी आसानी से इसमें आरसी लग गई है। फिर इसके बाद इसके सभी पेंच को कस देना है। देख सकते हैं पुरानी वाली आरसी, इसको हम एक साइड रखते हैं और मेरे पास नया नहीं था इसलिए मैंने पुराना उसी आरसी का निकाल के और लगा दिया है। चलो हम इसके पेंच को जल्दी से कस लेते हैं, फिर इसको बजा के भी दिखाएंगे कि कितना सुपर इसमें आवाज़ निकलती है। चलो मैंने इसको आपको अच्छी तरीके से टाइट कर देना है ताकि इसकी जितनी भी हीट हो इसकी हीट सिंक के साथ बनी रहे। देख सकते हो मैंने 2 पेंच को कस दिया है और तीसरे पेंच को भी आपको कस देना है। चलो मैंने इसको भी अच्छी तरीके से कस लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं बजा के। और अच्छी तरीके से आपको बताया है कि किस तरीके से आपको करना है। 100% इसका आरसी का ही ख़राब आने का संभावना रहता है। इसके कैपेसिटर कभी ख़राब नहीं होते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 25 वोल्टेज का
कैपेसिटर वह ख़राब होता है। 25 वोल्ट 47 माइक्रोफैरड। चलो हमने इस पर पेस्ट लगा लिया है और इसमें हम सोल्डरिंग कर लेते हैं। देख सकते हो एक एक पिन को आपको सोल्डरिंग करते जाना है। और आप इसकी सोल्डरिंग करते समय एक बात का ध्यान रखें ताकि इसमें एक दूसरे के साथ ना अटैच रहे। इसके प्रिंट एक दूसरे के साथ रहेंगे तो आप 220 वोल्टेज लगाएंगे तो तुरंत ही ख़राब हो जाएगी इसकी आरसी। इसी से मैंने आपको बताया ताकि आपकी भी आरसी ख़राब ना हो। जिस पिन पर मैंने निकाली थी डोरी उसी पिन पर मैंने लगा दिया है। अब इसको हम बजा के देखते हैं कि कितनी अच्छी आवाज़ निकालता है। चलो इसको हम मोबाइल से रीड की मदद से कनेक्ट कर लेते हैं। देख सकते हो मैंने इसकी डोरी चेंज कर दी है। इसकी डोरी बहुत दिन पुरानी हो गई हैं तो मैंने इसकी डोरी नई लगा दी है। रीड मैंने लगा ली है। अब इसको हम हाथ की मदद से देखेंगे कि आवाज़ आती है कि नहीं। रीड पर देख सकते हो मैंने स्पीकर के भी तार लगा लिए हैं। देख सकते हो आप जब इसमें हाथ लगाएंगे तो टर टर की आवाज़ निकलेगी। देख सकते हो निकल रही है। अब हम इसको मोबाइल में लगाते हैं और कोई सॉन्ग बजा के देखते हैं। देख सकते हो इसमें कितनी सुपर आवाज़ निकल रही है। देख सकते हो चलो मैं दूसरा बल्दा के भी दिखाते हैं। देख सकते हो बेस का गाना है। देख सकते हो कितनी सुपर आवाज़ निकाल रहा है। देख सकते हो फुल है। स्पीकर बहुत दूर रखा है इसलिए आपको कम आवाज़ सुनाई दे रही होगी। देख सकते हो इसकी दूसरी आरसी को भी देख लेते हैं बजा के। जो में अभी सॉन्ग बज रहा है यही आरसी को डाला है। देख सकते हो मैंने चिनारी इसलिए लगा दी थी। अब हम पुरानी वाली आरसी को भी चेक करते हैं कि इसमें आवाज़ आती है कि नहीं। इसमें तो आएगी ही ताकि ये पहले भी सही थी। चलो हम पुरानी वाली आरसी को निकाल के नई वाली आरसी में लगा के देखते हैं। देख सकते हो कितने सुपर गाना बज रहा धमाके के साथ है। आप इसमें आरसी के पिनों पर हाथ लगाएंगे तो उसमें भी टर टर की आवाज़ आएगी। देख सकते हो। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस वीडियो को।